कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद है सब लोग ठीक होंगे और अल्लाह ताली आप सब लोगों को अपने हिफो ईमान में रखें आमीन इस ब्लॉग में मैं आपको मस्जिद नवी अंदर से दिखाऊंगी सारी इंशाल्लाह और सीरें की आवाज़ में आप ख़ूबसूरत सी नात सुनेंगे और अगले ब्लॉग में इंशाल्लाह पूरे मदीना की ज़्यारतें करवाएँगे अल्हम्दुलिल्लाह ला उम्र हम लोगों ने ख़ैर ख़रीत से उम्र किया उसके बाद तमाम नमाज़ें अदा की और जुमे की नमाज के बाद हम लोग अब मदीना की तरफ़ जा रहे हैं मदीना शरीफ की तरफ़ जा रहे हैं ट्रेन uh, स्टेशन में हम लोग हैं आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन में हम लोग ट्रेन uh, की तरफ जा रहे हैं इन ट्रेन्स का नाम है हरामेन ट्रेन ये लोग मार्च 2021 में दोबारा शुरू हुई हैं और बहुत ही कंफर्टेबल ये ट्रेन हैं इनका नाम है हरामेन ट्रेन uh, ये ट्रेन आप लोगों को तीन घंटे में मक्का से मदीना लेकर जाएंगी और इतना स्मूथ सफ़र रहता है कि आप लोग बहुत इंजॉय करते हैं बच्चों ने तो बहुत इन्जॉय किया सीरे नारिस ने ट्रेन का सफ़र जिस तरह अब हम लोग जा रहे हैं तो मैं आप लोगों को साथ साथ मस्जिद नबी की हिस्ट्री के बारे में थोड़ी सी मुख्तर सी हिस्ट्री आपके साथ शेयर करना चाहूँगी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि सल्हुसम जब मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए तो उनकी ऊँटनी ने हज़रतूब रज़िया नाव इंसारी के दरवाज़े पर क़्याम किया इसके सामने दो या तीन बच्चों का घर था जिन्होंने रजाकाराना तौर पर अपनी जगह मस्जिद के नाम कर दी थी और नबी पाक सली वम ने ख़ुद इस अज़ीम मस्जिद का अफ्त किया खजूर के दरख्तों और पथरों से दीवारें बनी छत खजूर के तनों का बना और एक मुख्तर सी मस्जिद वजूद में आ गई आज जिसे हम रियाजुल रियाजुलजन्नत कहते हैं ये जगह असल मस्जिद नबी थी जिसमें वक्त के साथ साथ अजाफे होते रहे पहला इजाफा नबी पाक सल वम की ज़िंदगी में ही हुआ था बाद में राशिदी। ने इर्द गिर्द के इलाके हरीद कर मस्जिद में इजाफ़ा किया हजरत उस्मान गनी रज़ी ने मस्जिद के आगे एक बरामदे का इजाफा किया और पहली बार रंगीन पत्थरों से मस्जिद बनी वलीद बिन अब्दुल मलक के दौर में पहली बार मस्जिद के चारों कोनों पर मीनार बनाए गए और दरवाज़ों और छत पर सोने की मलबाकारी की गई मिसरी दौरूमत में मस्जिद में आग लग गई थी और नए सिरे से सारी मस्जिद को दोबारा तमीर किया गया उस्मानी तुर्कों ने को नए सिरे से तमीर किया और पहली बार संग भी इस्तेमाल किया गया आ, इस तुर्की तमीर को इमारत मजदिया कहा जाता है जो आज भी पूरी आन और शान के साथ कायम और दायम है 1952 में मस्जिद की मज़ीद तोसी हुई और पहली बार कंक्रीट इस्तेमाल किया गया मस्जिद नवी की तारीख की सबसे बड़ी तोसी जिसे आज हम लोग देखते हैं शाह फहद के दौर में 1984 से 94 के दौरान हुई इस वक्त मस्जिद के अंदर तेहाने और छत भी मिलाकर तकरीबन सात लाख नमाज़ियों की जगह है और मस्जिद के ऊपर मज़द इजाफे की गुंजाइश भी रखी गई है एक इंतहाई दीदा जेब इमारत है जिसे देख कर ईमान ताज़ा हो जाता है और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग पहुँच गए मदीना शरीफ आप लोग देख सकते हैं सबज़ गुम्बद को माशाल्लाह बहुत ही ख़ूबसूरत मस्जिद नबी बनाई गई है आपको परमिट के हवाले से बता दूँ कि रियाद में रह के हमने आ उसी तरह तोलना ऐप जाके परमिट्स इशू करवाए थे वहाँ पे इशू परमिट की ऑप्शन होगी आपने वहाँ पे जाके विज़िट टू रोदा माउस रोज़े मुबारक के लिए अप्लाई करना और उसी वक्त आपको परमिट इशू हो जाएगा नमाज़ अदा करने के लिए आपको किसी भी परमिट की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे सिर्फ अपना एंट्रेंस पे तोल ना दिखाना वो आपको अंदर जाने देंगे तमाम नमाज़ों के लिए किसी भी परमिट की ज़रूरत नहीं है आप तवकल ना और आपको अंदर जाने देंगे हाँ लेकिन रोज़ा मुबारक के लिए आपको परमिट इशू करवाना है और वो वाला परमिट आपको देखेंगे तब आपको जाने देंगे रोज़े मुबारक और वो सिर्फ़ उन्होंने टाइमर लगाया होता है ट्वेंटी मिनट्स का ट्वेंटी मिनट्स में आपके वहाँ पे नवाफिल अदा करने हैं और फ़ौर आपको ट्वेंटी मिनट्स के अंदर वो बाहर आ, ग्रुप की सूरत में लेके जाएंगे और ग्रुप की सूरत में आपको बाहर निकाल देंगे आ, इसी तरह से ज़्यारतों के लिए भी परमिट की ज़रूरत नहीं है ज़ारत जारतों का मैं आपको एक अलीहदा ब्लॉग बनाऊँगी जिसमें डिटेल में आपको तमाम ज़्यारत की जगहों के बारे में तफसील से बताऊँगी लेकिन जहाँ जहाँ भी भी हमने ज़्यारत की थी वहाँ पे भी तमाम मस्जिदें बंद की गई थी तमाम मस्जिदें बंद थी वहाँ पे कहीं भी नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं थी बाहर कुछ फैमिलीज़ अदा करी थी नमाज़ें तो वहाँ पर एक आध फैमीज नमाज़ अदा कर सकते लेकिन अंदर कोई भी मस्जिद में नमाज अदा नहीं कर रहे थे तमाम मस्जिद क्लोज थी बंद की गई थी चालियों से Like everyone, and I can pray inside. Allah Please make this COVID-19 go, so I can go and pray inside. Amin. Shah 对呀、啊！ i